Good morning, brothers and sisters. सुप्रभात भाई और बहनों. And hi everyone on Zoom. और जो लोग Zoom से देख रहे हैं आपको भी अभिनंदन. Thank you, Errol. I love talking to you as well. और Errol बहुत बहुत शुक्रिया, मुझे भी आपसे बात करना बहुत पसंद है. This morning I'm just going to read from Matthew chapter 1 verse 21 to 23. और इस सुबह मैं मत्ती एक पहला अध्याय वचन 21 से 23 पढ़ने वाली हूँ. It says, she will give birth to a son and you are to give him the name Jesus because he will save his people from their sins. All this took place to fulfill what the Lord had said through the prophet. The virgin will conceive and give birth to a son and they will call him Emmanuel, which means God with us. वह पुत्र जनेगी और तू उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वह अपने लोगों का उनके पापों से उद्धार करेगा. यह सब कुछ इसलिए हुआ कि जो वचन प्रभु ने भविष्यवक्ता के द्वारा कहा था वह पूरा हो, कि देखो एक कुवारी गर्भवती होगी और एक पुत्र जनेगी और उसका नाम इमैनुअल रखा जाएगा, जिसका अर्थ है परमेश्वर हमारे साथ. This is normally a message we preach at Christmas, right? और ये संदेश ज़्यादातर हम नाताल के समय में बांटते हैं. You must be wondering what am I, you know, preaching about this morning. तो आप सोच रहे होंगे कि मैं किस बारे में प्रचार कर रही हूँ आज. And brothers and sisters, you know, I haven't really been to any Bible college and training and stuff like that. भाई और बहनों, मैं कभी बाइबल कॉलेज नहीं गई, मेरा कभी प्रशिक्षण नहीं हुआ है. मैं बस वही बांट रही हूँ जो परमेश्वर ने मेरे हृदय से बात की है. और आशा कर रही हूँ कि आप आशीष पाएंगे मेरे वचन से. आइए हम प्रार्थना करते हैं. Father, we want to just thank you that you are with us, Lord. And I just pray, Lord, that you will encourage us this morning, God, that we will hear your voice and you will just speak to us afresh, Lord God, and you will renew our spirits, Lord God. Thank you that even since this worship time, Lord, you have just been meeting with us, Lord, and I pray you will give me the grace, Lord God, to share what I feel you've put into my heart, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you, Sunita, for the time of worship this morning. It was amazing, and I think a lot of what I'm going to share has already come through in the worship. और शुक्रिया सुनीता, बहुत खूबसूरत आराधना थी आज, और जो मैं बांटने वाली हूँ वो पहले ही आराधना के द्वारा आ गया आज. So Emmanuel, God with us. Can we just say that to one another? You know, God is with you. और Emmanuel, परमेश्वर हमारे साथ है. क्यों ना हम एक दूसरे से कहे, परमेश्वर हमारे साथ है. God is with you. Yeah. You know, it's just three simple words, God with us, but it is so powerful and mind-blowing, isn't it? और एक साधारण तीन शब्द है, परमेश्वर हमारे साथ, लेकिन इसमें इतना सामर्थ्य है और वो हिला देने वाले शब्द है, हाँ या नहीं? I like the translation in Hindi, हिलाने वाला. Okay. Okay. So the creator God who spoke and caused things to come into being is with us. और वो रचनात्मक परमेश्वर जिसने शब्द कहे और चीजें हो गई, वो परमेश्वर हमारे साथ है. You know, Jeremiah 32:26-27 says, then the word of the Lord came to Jeremiah, I am the Lord, the God of all mankind. Is anything too hard for me? और यिर्मयाह 32:26-27 वचन में लिखा है, तब यहोवा का यह वचन यिर्मयाह के पास पहुंचा, मैं तो सब प्राणियों का परमेश्वर यहोवा हूँ, क्या मेरे लिए कोई भी काम कठिन है? So the God for whom nothing is hard is with us. तो वह परमेश्वर जिसके लिए Amen. कुछ भी कठिन नहीं है, वो हमारे साथ है. And you know, in Mark 10:27 it says, with man this is impossible, but not with God. All things are possible with God. और मरकुस 10वें अध्याय वचन 27 में लिखा है, मनुष्य से तो यह नहीं हो सकता, परंतु परमेश्वर से हो सकता है, क्योंकि परमेश्वर से सब कुछ हो सकता है. So brothers and sisters, the God for whom all things are possible
इज विद अस। तो भाई और बहनों, वह परमेश्वर जिसके साथ सब कुछ मुमकिन है, वो हमारे साथ है। आई डोंट नो इफ दैट एक्साइट्स यू, बट दैट एक्साइट्स मी। आप, मुझे पता नहीं यह सुनकर आप उत्साहित होते हैं या नहीं, लेकिन मैं होती हूँ। एंड दैट्स व्हाई आई एम जस्ट शेयरिंग ऑन दीस थ्री सिंपल वर्ड्स टुडे, गॉड विद अस। और इसलिए ये साधारण तीन शब्द आज बांट रही हूँ आपके साथ, परमेश्वर हमारे साथ। Our faith will come from what we believe and knowing who our God is। और हमारा विश्वास आएगा यह जानते हुए कि परमेश्वर कौन है। And if we know our God, we will do great exploits। और अगर हम जान लेंगे कि हमारा परमेश्वर कौन है, तो हम बड़े बड़े काम करेंगे। And that's what Govind shared this morning when he said, you know, when we know God, we will see चमत्कार, no? We will see things happening। और वही बात गोविंद ने आज कही कि अगर हम हमारे परमेश्वर को जान लेंगे, तो हम बड़ी बड़ी चीजें होते हुए देखेंगे। I'm going to read from Revelation 21 verse 3। मैं प्रकाशित वाक्य 21वां अध्याय वचन 3 से पढ़ूंगी। And it says, and I heard a loud voice from the throne saying, behold, the dwelling place of God is with man. He will dwell with them and they will be his people. And God himself will be with them as their God. और प्रकाशित वाक्य में लिखा है तीसरे अध्याय में, 21वें अध्याय तीसरे वचन में, फिर मैंने सिंहासन में से किसी को ऊंचे शब्द से ये कहते हुए सुना कि देख, परमेश्वर का डेरा मनुष्य के बीच में है, वह उनके साथ डेरा करेगा और वे उसके लोग होंगे और परमेश्वर आप उन लोग के साथ रहेगा और उनका परमेश्वर होगा। This has been God's eternal vision and passion। और यह परमेश्वर का अनंत काल का दृष्टि रहा है और वह उसकी चाहत रही है। That we become his temple and he can dwell in us by his spirit। कि हम उसके मंदिर बन जाए और वह अपनी आत्मा के साथ हमारे भीतर निवास करे। Does this mean that before Jesus came, God was not with them? और इसका क्या अर्थ ये है कि यीशु के आने के पहले परमेश्वर उनके साथ नहीं था? Yes, he was। वो था। But now he is in us। लेकिन अब वो हमारे अंदर है। Amen। Amen। And you know what does this mean for us, brothers and sisters? और ये हमारे लिए क्या अर्थ है इसका, भाई और बहनों? God with us। परमेश्वर हमारे साथ। I believe it just means everything। मुझे लगता है इसका अर्थ ये है कि वो सब कुछ है। And one of the first points I want to bring this morning is that if God is with us, then we are not alone। और एक बात, पहली बात जो मैं बांटना चाहती हूँ इस सुबह, वो ये है कि यदि परमेश्वर हमारे साथ है तो हम अकेले नहीं है। So no matter what you are going through this morning, you are not alone। चाहे आप जो किसी स्थिति से आज गुजर रहे हो आज की सुबह, आप अकेले नहीं है। God is with you। परमेश्वर आपके साथ है। Maybe you don't have a job। जब आपके पास नौकरी नहीं है, Maybe you're in debt। या शायद आप कर्ज के नीचे है, Maybe you have no friends। या आपके कोई दोस्त नहीं है, Maybe you're struggling with sin। या आप पाप से संघर्ष कर रहे Maybe हो, you have family problems। या पारिवारिक मुश्किलें है आपकी, But God is with you। लेकिन परमेश्वर आपके साथ है। John 14 verse 23 says, if anyone loves me, he will keep my word and my father will love him and we will come to him and make our home with him। और यूहन्ना के 14वें अध्याय वचन 23 में लिखा है, यदि कोई मुझसे प्रेम रखे तो वह मेरे वचन को मानेगा और मेरा पिता उससे प्रेम रखेगा और हम उसके पास आएंगे और उसके साथ वास करेंगे। So if we have given our lives to Jesus, God has come and made his home in us। तो अगर हमने यीशु को अपना जीवन दिया है, तो परमेश्वर आया है और उसने हमारे भीतर निवास किया है। He is residing in our hearts। वो हमारे हृदय में निवास कर रहा है। And so wherever we go, his presence goes with us। तो हम जहाँ कहीं भी जाते हैं, उसकी उपस्थिति हमारे साथ जाती है। And today we cannot see Jesus, but his Holy Spirit is with us। और आज हम यीशु को नहीं देख सकते हैं, लेकिन उसकी पवित्र आत्मा हमारे साथ है, हमारे भीतर है। He is our counselor, he is our guide, our ever-present help, our wisdom, our peace, our joy, our comforter। और वो हमारा सिखाने वाला है, हमारा मार्गदर्शन देने वाला है और हमेशा जो हमारी मदद करता है, हमें बुद्धि देता है, हमें शांति, आराम और आनंद देने वाला परमेश्वर है। And because of this we have hope, amen?
और इसी के कारण हमारे पास आशा है। So no matter how difficult our situation is, brothers and sisters, we are not alone. तो भाई और बहनों, चाहे हमारी स्थिति कितनी भी कठिन क्यों ना हो, हम अकेले नहीं है। And you know, and we have hope because God is with us, God is in us, and He that is in us is greater than He that is in the world. और हमारे पास आशा है क्योंकि परमेश्वर हमारे साथ है, हमारे भीतर है, और जो हमारे साथ है वो जो संसार में है उससे महान है, उत्तम है। And if God is for us, who can be against us? और अगर परमेश्वर हमारे साथ है तो हमारे विरोध में कौन हो सकता है? Recently I was listening to a young girl, her mom and I were in school together, and she was talking on depression. और हाल ही में मैं एक लड़की से बात कर रही थी, युवा लड़की, उसकी माँ और मैं स्कूल में साथ में थे और वो डिप्रेशन के बारे में बता रही थी। And she must have been, I think, as old as EJ, I think she was. शायद वो EJ की उम्र की होगी। And she was saying that according to CDC, which is the Center for Disease Control or whatever that is, she was saying 1 in 5 teenagers have considered taking their lives. और उसने बताया कि CDC के अनुसार के 5 में से 1 जो युवा होते हैं वो सोचते हैं कि वो अपनी जान ले ले। So depression is such a real thing. तो डिप्रेशन जो है वो सच्ची चीज है। And even during this pandemic, so many people have taken their lives. और इस महामारी के दौरान भी ऐसे कितने लोग हैं जिन्होंने अपना जीवन ले लिया। And brothers and sisters, I want to just encourage you, if you are here in our midst, or if you're on Zoom and you know you're feeling alone or useless or overwhelmed with the burdens of life or feeling like giving up, sorry, on you know in any form of depression, God is with you. और भाई और बहनों, अगर आज यहाँ पर आप हैं या Zoom से हमें देख रहे हैं, और अगर आपको ऐसा महसूस होता है कि आप बेकार हैं या जो जीवन के संघर्ष है उसके बोझों के नीचे आप दबे हैं, और आपको लगता है आप जीवन से हार मान ले, या किसी भी तरह का आपको डिप्रेशन है, तो आप सुने कि परमेश्वर आपके साथ है। He who did not spare his own son, it says in Romans 8:32, he who did not spare his own son, but gave him up for us all, how will he not also with him graciously give us all things? और रोमियो के 8वें अध्याय वचन 32 में लिखा है कि जिसने अपने एक लौते बेटे को नहीं रख छोड़ा, क्या वो अपने हमारे लिए अनुग्रही रूप से सभी चीजें नहीं देगा? You are not alone. आप अकेले नहीं है। If God could give his only son for us, is there anything too hard for him? अगर परमेश्वर अपने एक लौते पुत्र को हमारे लिए दे सकता था, तो क्या उसके लिए कुछ भी कठिन है? Will he not graciously give us all things? तो क्या वह अनुग्रह से हमें सारी चीजें नहीं देगा? You know, it says more than we could ever ask or imagine, far beyond what our wildest dreams. और वचन में लिखा है कि हम जितना मांगे या हमारी कल्पना हो उससे भी कई अधिक। God wants to bless. परमेश्वर हमें आशीष देना चाहता है। Maybe our situation may not change immediately. शायद हमारी स्थिति तुरंत ना बदल जाए। Maybe we'll have to change some things in our lives. शायद हमारे जीवन में कुछ बातों को हमें बदलना पड़े। But if we surrender our lives to Jesus and ask him to take charge of that situation. लेकिन अगर हम हमारा जीवन परमेश्वर को, यीशु को समर्पित करते हैं और उसे कहते हैं कि तू मेरे जीवन पर नियंत्रण कर, then he will come through for us. तो वो जरूर हमारे लिए आएगा। I want to say God will come through for us. मैं आपको कहना चाहती हूँ कि परमेश्वर विश्वास योग्य है और वो आपके लिए जरूर आएगा। So if you feel you need prayer, you feel you need to talk to anyone, even on Zoom, please feel free to come and talk to us, and we would love to just pray with you and you know just encourage you and help you in whatever way we can. तो अगर आप यहाँ पर है या Zoom से है और आपको लगता है कि आपको किसी से बात करने की ज़रूरत है, तो आप वो ज़रूर करें, हमसे बात करें, और हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे और आपसे बातचीत करेंगे। You know, when we watch movies, they portray sadness in some very funny ways. May not be funny, but some real ways, okay? और जब हम पिक्चर देखते हैं तो दुख को कभी कभी वो एकदम अजीब से तरीके से बताते हैं, हंसी मजाक के तौर पे बताते हैं। They will show people sitting with this big tub of ice cream and you know crying and just
eating a whole load of ice cream. कभी कभी लोग हैं बड़े टब आइसक्रीम टब को लेके बैठते हैं और बस बहुत सारी आइसक्रीम खा लेते हैं. And if you're watching a Shahrukh Khan movie or something, you'll probably see him with a, you know, with the bottle just gulping a few. या शाहरुख खान को कभी हम देखते हैं विस्की की बॉटल बस पूरी बॉटल गटक लेता है वो. And if you're watching Munna Bhai, you'll see them doing some laughter therapy, just laughing and laughing and laughing. और मुन्ना भाई पिक्चर में हमने देखा वो लाफ्टर थेरेपी कर रहे बस हंसते रहते हंसना इस तरह से. And you know sometimes people stop eating and you know maybe all of us have done this at some point, you know. और कभी कभी लोग खाना छोड़ देते हैं और हमने कभी ना कभी अपने जीवन में इस तरह से किया होगा, हम सभी ने शायद ये किया होगा. And these things satisfy us temporarily. और ये जो चीजें हैं वो तात्काल के लिए हमें तृप्त कर सकती है. But only God can truly satisfy us. लेकिन सिर्फ परमेश्वर है जो सच में या पूरी तरह से हमें तृप्त कर सकता है. Jesus has sent us the Holy Spirit, who is our helper, our comforter, our ever-present help in times of need. और यीशु ने हमारे लिए पवित्र आत्मा भेजा है जो हमारा सहायक है और जो हमें जरूरत के समय देने वाला है और हमेशा हमारे लिए उपस्थित रहता है. And, you know, let's allow him to comfort us because he is real. और आइए हम अनुमति दे उसे कि वो हमें आराम दे. And brothers and sisters, not only is God with us, but he is with our husband, our wife, our children. और भाई और बहनों, ना ऐसा नहीं है कि परमेश्वर केवल हमारे साथ है, लेकिन वो हमारे पति के साथ या पत्नी के साथ या बच्चों के साथ भी है. You know, I have three sons, right? And they are wonderful. और मेरे तीन बेटे हैं और वो अद्भुत है. I couldn't have asked God for better. Honestly, I couldn't have asked God for better. और सच में बताती हूँ, मैं परमेश्वर से इससे बेहतर नहीं मांग सकती थी. But they get me worried a lot. लेकिन वो मुझे बहुत परेशान करते हैं. Or as they would say, Mama, you just love to worry. या वो ऐसा बोलेंगे कि माँ तुम हमें परेशान करती रहती हो. And I have to remind myself, God is with them. और मुझे अपने आप को याद दिलाना पड़ता है कि परमेश्वर उनके साथ है. Amen. God is with them more than I could ever do, more than I can ever, you know, try to. God is with them. जितना मैं कर सकती हूँ या करने की कोशिश कर सकती हूँ, उससे कहीं ज्यादा परमेश्वर उनके साथ है. He will fulfill his purposes in their lives. और परमेश्वर अपने मकसद उनके जीवन में पूरा करेगा. The great and awesome, mighty God, the King of Kings, the Lord of Lords, the Creator is with them just as he is with me. और जो महान और अद्भुत परमेश्वर है, राजाओं का राजा परमेश्वर, प्रभुओं का प्रभु उनके साथ है. The second thing I want to share this morning is that we can enjoy an intimacy with Jesus. और हम यीशु के साथ करीबी रिश्ते का आनंद ले सकते हैं. ये दूसरी बात है जो मैं बताना चाहती हूँ. When we look at the Old Testament, we see very few people who heard the voice of God and enjoyed an intimacy with him. और अगर हम पुराने करार में देखें तो कई कम लोग हैं जिन्होंने परमेश्वर की आवाज सुनी और परमेश्वर के साथ एक करीबी रिश्ते में रहे. Adam enjoyed that with God. आदम ने उसका आनंद लिया. God walked with him in the cool of the day. और परमेश्वर जो है उसके साथ चलता था दिन में ठंडी हवा के बीच. And God spoke to him. और परमेश्वर उससे बात करता था. But when he sinned, he lost that relationship with God. लेकिन जब उसने वो पाप किया तो परमेश्वर के साथ वो रिश्ता उसने खो दिया. But today, because of Jesus, we can enjoy that intimacy with God. लेकिन आज यीशु के कारण हम परमेश्वर के साथ उस रिश्ते का आनंद ले सकते हैं. We can call him Abba Father. हम उसे अब्बा फादर या अब्बा पिता कहकर बुला सकते हैं. Because we have become the children of God. Amen. क्योंकि हम परमेश्वर के संतान बन गए हैं. आमेन. Today, like Adam, we can walk with Jesus in the heat of the day because it's not cold here in Mumbai and the cool of the night. आज हम आदम की तरह यीशु के साथ मुंबई की गर्मी में चल सकते हैं क्योंकि उतनी ठंड अब नहीं है और रात में भी चल सकते हैं. Yeah, we can walk with Jesus. हम यीशु के साथ चल सकते हैं. We can talk with Jesus. हम यीशु के साथ बात कर सकते हैं. We can laugh with him. हम उसके साथ हंस सकते हैं. We can cry with him. और रो भी सकते हैं. And Jesus said, if you have seen me, you have seen the Father. और यीशु ने कहा, अगर आपने मुझे देखा तो आप तुमने पिता को देख लिया है. So even though we can't see him physically, he is with us by his spirit.
तो अगर हम व्यक्तिगत रूप में यीशु को नहीं देख सकते हैं तो भी वो हमारे साथ हैं उसकी आत्मा के द्वारा, और हम लगातार उसके साथ संगति कर सकते हैं। और जैसे हम उसके वचन को पढ़ते हैं वो और भी उजागर करता है या प्रकट करता है स्वयं को हमारे लिए। Maybe Moses or David or Samuel or Abraham, Adam, you know, who had this intimate relationship with God. और जैसे मैंने बताया पुराने करार में कुछ कम ही लोग जानते थे ये रिश्ते को या करीबी रिश्ते को परमेश्वर के साथ में, जैसे मूसा हुआ, दाऊद हो गया, शामुएल हो गया या आदम हो गया। They knew there was a God. वो जानते थे कि एक परमेश्वर है। They saw his power. They saw his miracles. और उसने उन्होंने परमेश्वर के सामर्थ को और उसके चमत्कार को देखा। They saw the pillar of cloud, they saw the pillar of fire. और उसने उन्होंने उस आग के खंबे को देखा और आग के what is that cloud? बादल के खंबे को देखा। But they didn't know him personally. लेकिन वो व्यक्तिगत रूप से परमेश्वर को नहीं जानते थे। Once a year the priest would be able to go into the holy of holies. And he would, you know, offer sacrifices for himself and for the people. और साल में एक ही बार याजक जो था वो पवित्र स्थान में जाता था और लोगों के जगह पर वह भेंट देता था, बलिदान करता था। And when he went into the holy of holies where the ark of the covenant was, the people outside never knew whether he would come back. और जब वह पवित्र स्थान पे जाता था जहाँ पर वाचा का संदूक था, तो बाहर लोग नहीं जानते थे कि वो याजक बाहर आएगा भी या नहीं। So he had all these bells tied to his feet, and as long as they heard the sound of the bells, they knew he was alive. तो उसके पैरों पर ये घंटी बांधी हुई होती थी, और जब तक उन्हें घंटी की आवाज आती थी, वो जानते थे कि वो जीवित है। Okay, it was tied on the rope. And in case, और रस्सी पर बांधा गया। It was on the robe, on his robe, the bells. Okay. And in case he was struck down because of sin, then with the help of that rope, you know, they could pull him out because they couldn't go in. और अगर उस वो मर जाता वहाँ पर उसके पाप के कारण, तो they would pull him out with that rope. तो उस रस्सी की मदद से वो उन्हें बाहर खींचते थे। Because no one could go into the holy of holies. क्योंकि वो पवित्र स्थान पर कोई नहीं जा सकता था। Can you imagine how scary that was? क्या आप कल्पना कर सकते हैं ये कितना भयानक था? No one could touch the holiness of God. और परमेश्वर की पवित्रता को कोई नहीं छू सकता था। Once the ark of the covenant was going from one place to another and it was shaking and you know someone thought it was about to fall and so he went to touch it. और एक बार वाचा का संदूक जो था वो हिल रहा था और किसी को लगा वो गिर जाएगा, तो वो उसे पकड़ने गया। And that man died there and then. और वो व्यक्ति वहाँ पर ही मर गया। They had seen the wrath of God. They had seen, you know, the ground split and swallow people alive because of their sin. और उन्होंने परमेश्वर के क्रोध को देखा था। उन्होंने देखा था कि भूमि जो है वो दो भागी गई और लोग उसके अंदर चले गए उनके पाप के कारण। Brothers and sisters, God hasn't changed. भाई और बहनों, परमेश्वर बदला नहीं है। He is that same holy God. वो वही पवित्र परमेश्वर है। Yeah, he lives in this unapproachable light. और वो ऐसी जगह पर रहता है, रोशनी में रहता है, जहाँ पर हम नहीं पहुँच सकते। But today he has poured his love into our hearts by the Holy Spirit. लेकिन आज उसने अपना प्रेम हमारे हृदय में उंडेला है पवित्र आत्मा के द्वारा। And that curtain, you know, that was that separated the Holy of Holies with the rest of the temple was torn into two when Jesus died. और वो जो पर्दा था जो बीच में था वो फट गया या उतर गया क्योंकि यीशु मर गया। And today we can go right into his presence. और आज हम सीधे सीधे उसके उपस्थिति में जा सकते हैं। And we are not destroyed. और हमारा विनाश नहीं होता है Because the blood of Jesus covers us. क्योंकि यीशु का लहू हमें ढाप लेता है। So even if we have messed up, even if we have sinned, you know, even if sometimes we are drunk. और अगर हमने गड़बड़ी कर ली है, हमने पाप किया है, या हम नशे में ही क्यों ना हो, we can still come to God as we are. हम जैसे हैं वैसे हम परमेश्वर के पास आ सकते हैं। And we can say, God, forgive me. For I have sinned. और हम कह सकते हैं परमेश्वर मुझे माफ कर क्योंकि मैंने पाप किया। Because the blood of Jesus covers us. क्योंकि यीशु का लहू हमें ढांप लेता है। And we are not consumed.
और हमारा विनाश नहीं होगा. Isn't that amazing? क्या ये अद्भुत yes. नहीं है? It says if we confess our sins, he is faithful and just to forgive us and cleanse us from all unrighteousness. और वचन 1 John 1 verse 9. और वचन कहता है कि अगर हम हमारे पापों की कबूली करते हैं तो वो विश्वास योग्य है और न्यायी है कि वो हमारे पापों को क्षमा करे और हमें सारे अधर्मिकता से शुद्ध करे. 1 यूहन्ना 1:9. वी डोंट हैव टू सैक्रिफाइस गोट्स एंड बुल्स. और हमें बैलों की या बकरियों का बलिदान देने की जरूरत नहीं है. वी डोंट हैव टू डू एनी रिचुअल्स एंड पूजास. और हमें कोई भी प्रथा या कोई भी पूजा का पालन करने की जरूरत नहीं है. We don't have to go to a temple or some specific, you know, pilgrimage and place to sense God's presence. और हमें किसी मंदिर या किसी यात्रा के स्थान पर नहीं जाने की आवश्यकता है कि परमेश्वर की उपस्थिति को हम महसूस करें. You know, in our country, people are constantly going for yatras. No, they are constantly going for pilgrimages to find God. और हमारे देश में लोग लगातार यात्रा पर जाते रहते हैं कि परमेश्वर की खोज करें. But we can meet him wherever we are. लेकिन हम जहां पर है वहीं पर हम परमेश्वर से मुलाकात कर सकते हैं. And if we confess our sins, he forgives us and cleanses us from all unrighteousness. और अगर हम हमारे पापों की कबूली करते हैं तो वो हमें शुद्ध करता है और हमारे सारे अधर्मों से हमें क्षमा करता है. Recently we went to Kerala for Franco's niece's wedding. और हाल ही में हम केरला गए थे फ्रैंको की भतीजी की शादी में. सो दे आर कैथलिक्स एंड सो दे हैड द नप्शियल्स इन द चर्च इन द मॉर्निंग. दे हैड द मास एंड नप्शियल्स. और वो कैथलिक है तो उनका विवाह कलीस चर्च में हुआ सुबह के समय पर. बट शी वांटेड टू से हर वाउज यू नो लाइक हाउ वी डू एंड शी वांटेड फ्रैंको टू ब्लेस हर एंड शेयर अ वर्ड. और वो चाहती थी कि जैसे हम प्रतिज्ञा लेते हैं उस तरह से वो प्रतिज्ञा ले और फ्रैंको उन्हें आशीषित करे. सो इन द इवनिंग दे हैड दिस स्मॉल सेरेमनी ऑन द बीच. तो शाम के समय में छोटा सा समारोह हुआ बीच पर. एंड द शी एंड हर हस्बैंड सेड हर वाउज एंड फ्रैंको प्रेड अ ब्लेसिंग ओवर देम एंड ही गॉट अ चांस टू शेयर अ वर्ड. और उसने और उसके पति ने जो है वो वादे किए और फ्रैंको ने छोटा एक वचन बांटा और उन्हें आशीषित किया. And many had tears in their eyes and his niece who is not born again said, Uncle, I have never felt the presence of God like I felt today. और वहां पर जो लोग उपस्थित थे कईयों के आंखों में आंसू आ गए थे और उनकी भतीजी ने उनसे कहा कि जिस तरह से आज मैंने परमेश्वर का अनुभव किया है वैसा मैंने कभी भी नहीं किया परमेश्वर की उपस्थिति का अनुभव. And this was on the beach. There was, you know, just one part, something. And we were there on the beach with the sun almost going down and 90% were unbelievers. और ये समुद्र के तट पर हुआ बीच पर हुआ और बस शाम वहाँ पर हो रही थी और 90% लोग जो वहाँ पे थे वो अविश्वासी थे. But as we honored God, as we lifted his name, the people there sensed the presence of God. Isn't that amazing? हमने परमेश्वर को आदर दिया और परमेश्वर को नाम को ऊंचा किया वहाँ पर उपस्थित लोगों ने परमेश्वर की उपस्थिति को महसूस किया. So we take the presence of God with us. Wherever we go. तो हम जहाँ कहीं भी जाते हैं हम परमेश्वर की उपस्थिति अपने साथ ले जाते हैं. Today, because Emmanuel, Jesus came down to be with us because of his sacrifice and death on the cross, we can draw near to God with confidence. और क्योंकि आज इमैनुअल यीशु हमारे साथ रहने के लिए पृथ्वी पर आया और उसके बलिदान और जो क्रूस पर उसने अपनी जान दी उसके कारण हम आत्मविश्वास के साथ उसके पास आ सकते हैं. He is there to meet us at our point of need. और जो हमारी जरूरत है उस स्थान पर हमसे मिलने के लिए वो उपस्थित है. You know, I want to just share this testimony. So, many years ago, I was trying to get a license for my scooter. You know, a driving license for the राइडिंग लाइसेंस. और एक गवाही मैं बांटना चाहती हूँ. कई वर्ष पहले मैं लाइसेंस पाना चाहती थी स्कूटर के लिए. एंड आई लर्न टू राइड द स्कूटर बट आई डिडंट नो हाउ टू गो लाइक दिस यू नो एंड आई डिडंट नो दैट दे पुट ऑल दोस कोन्स एंड दे मेक यू गो लाइक दिस एंड ऑल दैट. और मैंने स्कूटर चलाना सीख लिया लेकिन ऐसे ऐसे कैसे करना है जाना है वो मुझे नहीं मालूम था. सो आई वेंट देयर एंड वी आर ऑल वेटिंग फॉर दिस यू नो पुलिस गाय टू कम एंड टेक आवर टेस्ट. और हम वहाँ पर गए और हम रुके थे कि वो जो व्यक्ति है पुलिस वाला वो हमारी परीक्षा ले मेरी परीक्षा ले वो. एंड एवरीवन अराउंड मी टोल्ड मी यू विल हैव टू पे अ ब्राइब.
और मेरे आसपास जो लोग बैठे थे सब ने मुझे कहा कि तुम्हें घूस देनी पड़ेगी. यू नो फर्स्ट ऑफ ऑल आई सेड आई डोंट नो एंड सेकंडली एनीवे यू हैड टू पे अ ब्राइब बिकॉज़ दे आर नॉट गोइंग टू वेस्ट टाइम विद यू दे आर गोइंग टू टेक अ ब्राइब एंड गिव यू द व्हाटएवर लाइसेंस. और मुझे ऐसे ऐसे जाना नहीं मालूम था और जैसे भी हो वो लोग ऐसे होते हैं कि वो आपके पीछे समय नहीं बर्बाद करेंगे, आपको बस उन्हें घूस देना है और वो आपको आपका लाइसेंस दे देते हैं. I said, God, what am I going to do if I go back from here? Our Frank will give me another barging. What do you come back without doing the test? What am I going to do? I don't want to give him a bribe. What am I going to do? और मैंने कहा परमेश्वर मैं क्या करूंगी. ऐसे ही घर लौटी तो फ्रैंको भी मुझसे कहेंगे कि तुम वापस क्यों लौट आई और मैं उसे घूस भी नहीं देना चाहती हूँ तो मैं करूँ तो क्या करूँ. बट यू नो ही इज देयर टू मीट विद अस एज एट आवर पॉइंट ऑफ नीड. लेकिन हमारी जरूरत के स्थान पर ही यीशु हमसे मिलने के लिए उपस्थित है, तैयार है. एंड आई नीडेड जीसस टू गिव मी दैट लाइसेंस विदाउट अ ब्राइब. और मुझे जरूरत थी कि यीशु मुझे लाइसेंस वहां पर दिलाए वो भी घुस के बगैर. And I said, God, what am I going to do? And I just prayed. और मैंने कहा प्रभु मैं क्या करूं और मैंने बस प्रार्थना की. We had no test. और हमारी परीक्षा नहीं हुई. No cop came. और कोई पुलिस वाले नहीं आए. Papers and I got my license. उन्होंने हमारे पेपर लिए और लाइसेंस दे दिए. Really, I'm telling you, I got my license. And you know, God is just He's there at our point of need. He's there if only we call out to Him. और मुझे मेरा license ऐसे ही मिल गया और मैं सच में कहना चाहती हूँ कि परमेश्वर हमारे लिए है अगर हम जरूरत के समय उसे पुकारते हैं तो. And He's, you know, He leads us in paths of righteousness for His name's sake. Even if we don't sometimes want to do what is right. For His name, He will lead us in paths of righteousness. और वो अपने नाम के कारण हमें धार्मिकता के मार्ग पर ले जाता है. And in the Old Testament, you know, people didn't hear the voice of God. They had just the prophets. So if they wanted to hear God, they would go to the prophets. और पुराने समय पुराने नियम में लोग परमेश्वर की आवाज नहीं सुनते थे. अगर उन्हें परमेश्वर की ओर से सुनना था तो वो भविष्यवक्ताओं के पास जाते थे. So if the kings wanted to go to war, they would go to the prophets and say, should we go? Will we win? Won't we win? And God would lead them. और अगर राजाओं को युद्ध लड़ना होता तो वो भविष्यवक्ताओं के पास जाते और पूछते क्या हमें लड़ना चाहिए नहीं लड़ना चाहिए और परमेश्वर उनकी अगुवाई करता था. सो इन हिब्रूज 1 वर्स 2 इट सेज इन द डेज द लॉन्ग टाइम बैक गॉड स्पोक टू देम थ्रू द प्रोफेट्स बट टुडे ही स्पीक्स टू अस थ्रू हिज सन. और इब्रानियों के पहले अध्याय में लिखा है पहले परमेश्वर भविष्यवक्ताओं के द्वारा बात करता था लेकिन नए नियम में परमेश्वर उसके पुत्र के द्वारा बात करता है. Today we can hear the voice of God on a daily basis. और आज हम प्रतिदिन परमेश्वर की आवाज सुन सकते हैं. I don't need to ask Prophet Franco whether to hear the voice of God for me. और मैं भविष्यवक्ता फ्रैंको से मुझे कहने की जरूरत नहीं कि परमेश्वर की आवाज सुनो मेरे लिए. एंड नन ऑफ अस नीड टू आस्क एनीवन गॉड स्पीक्स टू अस वी कैन हियर द वॉइस ऑफ गॉड. और हम में से किसी को किसी और को कहने की जरूरत नहीं है क्योंकि हम परमेश्वर की आवाज अपने लिए स्वयं सुन सकते हैं. जीसस सेड माय शीप हियर माय वॉइस. और यीशु ने कहा कि मेरी भेड़ मेरी आवाज सुनेंगे. एंड आई वांट टू रियली एनकरेज द यंगस्टर्स हियर टुडे यू नो हियर गॉड. और मैं युवाओं को यहाँ पर जो उपस्थित है उन्हें प्रोत्साहन देना चाहती हूँ परमेश्वर से सुने. You want to know whom to marry? Your God. अगर आप जानना चाहते हैं शादी किसके साथ करनी है तो परमेश्वर से सुने. You want to know which career to take? Your God. और आपको अगर जानना है कि कौन सा करियर लेना है कौन सा काम चुनना है तो परमेश्वर से सुने. You want to go church planting or even want to leave India and go, but your God. आपको कलीसिया बोना है अगर या भारत छोड़कर भी जाना है तो परमेश्वर से सुने. He wants to speak to you. वो आपसे बात करना चाहता है. He wants to tell you how precious you are to him. और आपको how much he loves you. कहना चाहता है कि आप कितने कीमती है वो आपसे कितना प्रेम करता है. You know sometimes Franco, you know he has a particular place in our hall and he sits there to pray. और कभी कभी फ्रैंको हमारे हॉल में एक जगह है खास जगह पर वहाँ पर फ्रैंको There's a holy seat. एक पवित्र कुर्सी है वहीं पर फ्रैंको बैठते हैं प्रार्थना करने के लिए. And then I'll go up to him sometimes say, so what did God speak to you? You know? और मैं कभी कभी उनके पास जाती हूँ और पूछती हूँ तो परमेश्वर ने क्या बात की आपसे. And he'll just say, God just said he loves me.
और कभी वो कहते हैं परमेश्वर ने बस कहा, वो मुझसे प्रेम करते हैं. एंड समटाइम्स यू नो दैट्स ऑल वी नीड टू हियर, राइट? और कभी कभी वो ही बात है जो सुनने की हमें जरूरत है, हाँ या नहीं? दैट्स ऑल वी नीड टू हियर, गॉड लव्स अस. बस यही सुनना हम चाहते हैं कभी कभी कि परमेश्वर हमसे प्रेम करता है. एंड देन समटाइम्स ही विल से गॉड टोल्ड मी टू लव माय वाइफ. और कभी कभी फ्रैंको कहते हैं कि परमेश्वर ने मुझे कहा कि मैं मेरी पत्नी से प्रेम करूं. और फिर मैं बोलती हूँ तो आप करते क्यों नहीं, करते क्यों नहीं? You know, today Franco and I are married because we heard God. तो आज फ्रैंको और स्वीतन का विवाह हुआ है क्योंकि उन्होंने परमेश्वर से सुना. I don't know how many of you all know our story. Do you मुझे know our पता story? नहीं कि आप में से कितने लोगों को हमारी कहानी पता you है. Okay. So I used to pray with some of the young girls. We were all not married, so we would meet once a week to pray. तो हम युवा लड़कियां थी, छोटा समूह था, हफ्ते में एक बार. हमारी शादी नहीं हुई थी, हफ्ते में एक बार हम मिलते थे प्रार्थना करने के लिए. So that day only two of us were there, so we were like, you know, गप्पा मारायेंगे, you know. तो वो दिन हम दो जनी थे, तो थोड़ा हम लोग गप्पे लड़ा रहे थे. And you know, this girl was saying, Sweetan, what if God asks you to marry a Malayali? और वो लड़की बोली, अरे स्वीतन, ऐसा अगर हुआ तो परमेश्वर ने आपको बोला कोई मलयाली से शादी करो? And I said, no way. तो मैंने बोला कभी नहीं. I really said, I said, no way. मैंने बोला हो ही नहीं सकता. And then I went into the kitchen to get some water. और फिर मैं किचन में गई कुछ पानी लेने के लिए. And I opened the as I was opening the fridge, I heard this voice. I cannot describe it, but I heard this voice saying, "Will you marry Franco?" और मैं किचन में गई और मैंने फ्रिज खोला और ये आवाज मुझे, मैं आपको उसका विवरण नहीं कर सकती हूँ, बता नहीं सकती हूँ, लेकिन स्पष्ट थी और मैंने सुना कि आवाज ये थी कि क्या तुम फ्रैंको से शादी करोगी. Brothers and sisters, for 1 week I thought that was the devil and I rebuked it. I rebuked it like that. और भाई और बहनों, मैंने सोचा वो शैतान बात कर रहा है और एक हफ्ते तक मैं ताड़ना देते रही. You know, I was not used to hearing all this and I was like, I froze, but you know, God, in time, God continued to speak to me and that's how we got married. और मैंने कभी ऐसा आवाज सुनने की मुझे आदत नहीं थी, लेकिन मुझे पता चला समय जैसे बीता कि वो परमेश्वर था. Yeah, I want to really encourage you, hear the voice of God, it is so precious. और मैं आपको प्रोत्साहन देना चाहती हूँ कि परमेश्वर की आवाज़ को सुनो, वो बहुत ही कीमती है. Sometimes he'll give you wonderful promises. Sometimes he will just speak to take steps of faith. और कभी कभी वो आपको अद्भुत वादे करेगा आपके साथ में, कभी कभी कहेगा कि विश्वास के कदम उठाइए. Sometimes he'll ask you to make a sacrifice. और कभी कभी एक बलिदान करने के लिए आपसे कहेगा. Sometimes he'll ask you to forgive someone. और कभी कभी कहेगा love someone. कि किसी को क्षमा करो, किसी से प्रेम करो. Today this church is planted because we heard God. और आज ये कलीसिया बोई गई क्योंकि हमने परमेश्वर से सुना. He speaks through his word, he speaks through people. And sometimes he speaks in this voice that you can't describe. और वो अपने वचन से बात करता है, लोगों के द्वारा बात करता है, और कभी कभी तो आपसे ऐसे बात करता है कि आप उसको बता नहीं सकते हैं. Today because of Jesus we can have this, you know, intimate conversation and intimate relationship with God. और आज यीशु के कारण हम वो करीबी रिश्ते में आ सकते हैं परमेश्वर के साथ में. And finally I want to say because God is with us we have been set free. और आखिर में मैं आपको बता कहना चाहती हूँ क्योंकि परमेश्वर हमारे साथ है, हमें आजाद किया गया है. Last Sunday we were singing this wonderful song. This is amazing grace. This is unfailing love. That you should take my place. That you should bear my cross. You would lay down your life that I might be set free. Amen. और गए रविवार हम ये अद्भुत गीत गा रहे थे कि तेरा ये अद्भुत अनुग्रह है, तेरा कभी ना खत्म होने वाला प्यार है, जो तूने मेरा स्थान ले लिया, मेरे लिए तूने क्रूस को सह लिया. You know, Jesus laid down his life that we might be set free. और यीशु ने अपने जीवन को कुर्बान किया ताकि हमें आजादी मिल सके. Set free from the power of sin and death. और पाप के और मृत्यु के ताकत से हमें छुड़ाने के लिए. From the bondages that have, you know, really kept us bound. और वो सारी जो जाल है जिसमें हम जकड़े हुए हैं.
so that we would have this wonderful relationship with God. ताकि ये अद्भुत रिश्ते में हम आ सके परमेश्वर के साथ. Recently, I had a maid who worked with me for about a month. और हाल ही में मेरे घर में मदद करने के लिए एक महिला आती थी और उसने एक महीने के लिए घर के काम में मदद की. Every day she had a problem. मैं आपको सच बताऊँ, हर दिन उसके पास कोई ना कोई समस्या थी. Some days her earring, her ear lobe had been torn. Next day her stomach was aching. Third day her daughter had a fight with the husband. Every day she came to me with some problem. और पहला दिन हुआ उसका कान का जो छेद है वो फट गया था. दूसरे दिन उसके पेट में दर्द था. तीसरे दिन उसकी बेटी का उसके पति के साथ झगड़ा हुआ था. हर दिन कुछ ना कुछ समस्या थी. And yet she was, you know, surviving and just carrying on with life. And I thought, I mean, I looked at and I knew, you know, the bondages that she was in. और फिर भी बस उसका जीवन ऐसे चल रहा था और मैंने उसको देख के समझ लिया कि जीवन में इतना उसके जाल में वो फंसी हुई है. And so many people around us are in that mess. और हम में से कितने लोग ऐसी ही गंदगी में फंसे हैं. They have no hope. They just don't know where to look for the answer. और उनके पास कोई आशा नहीं है और वो नहीं जानते कि उत्तर के लिए कहाँ जाना है. And we were like that, right? और हम भी ऐसे ही थे. But Jesus set us free. लेकिन यीशु ने हमें छुटकारा दिया. We were slaves to sin, but today we can say no to sin. पहले हम पाप के दास थे, लेकिन अब हम पाप को ना कह सकते हैं. But then sometimes even though we know that, we don't say no. लेकिन कभी-कभी हम वो जानते हैं, तो भी हम ना नहीं कहते हैं. Recently I had gone to visit someone. और हाल ही में मैं किसी को मिलने के लिए गई थी. And since I didn't know the, you know, their home, the one of the kids came to pick me up. और क्योंकि मुझे उनका घर नहीं मालूम था, तो एक बच्चा मुझे वहाँ से लेने के लिए आया, उनका कोई बच्चा. And it was in a building and there were a lot of flats. और वो बिल्डिंग में थे और कई फ्लैट थे वहाँ पर. And I asked them, I said, you know, do everyone know you in this building? और मैंने उनसे पूछा, क्या बिल्डिंग में आपको सभी जानते हैं? And they said, yes, they all know us. और उन्होंने कहा, हाँ, हम सबको जानते हैं वो. Because we fight. क्योंकि हम झगड़े करते हैं. No one messes around with us. कोई हमसे पंगा नहीं लेता है. And I just thought to myself, I said, oh God, I hope now that they are Christians, they are not known for that. और मैंने सोचा, हे प्रभु, अब वो मसीह बन गए हैं, तो ऐसी बात के लिए लोग उन्हें ना जाने पहचाने. But all of us were slaves to sin. लेकिन हम सभी पाप के दासित्व थे, दास some में of थे. Us were, you know, fighter cocks, some were alcoholics, some had very colorful language, knew all the galis, some were habitual liars, living in immorality, cheating, you know, we were all slaves to sin. और हम में से कुछ लोग थे वो झगड़ालू थे, और कुछ शराबी थे, और कुछ तो बस बहुत रंग बिरंगी गालियां देते थे, और बस ऐसे कुछ ऐसे भी थे जो हमेशा झूठ बोलने वाले, या जो लोगों से लेते थे, चीटिंग करते थे, या तो हम व्यभिचार में पड़े हुए लोग, ऐसे हम थे. But now that we have given our lives to Jesus, brothers and sisters, are we still the same? लेकिन जब अब हमने यीशु को अपना जीवन दे दिया है, तो क्या अब भी हम वैसे ही हैं? Have our hearts changed or are we still the same? क्या हमारा हृदय परिवर्तित हुआ है या हम अभी भी वैसे ही है? And you know, some of the children here, Danny and Nathan and Shana and all of them, you know, maybe Glory, you all must have given your lives to the Lord when you all were very small. और हमें यहाँ पे कुछ बच्चे हैं, जैसे डैनियल है, नेतन है, शाना है, ग्लोरी है, जब वो बहुत छोटे थे तभी उन्होंने, कियारा है, छोटे थे तभी उन्होंने अपना जीवन यीशु को दिया होगा. एंड यू मस्ट बी फीलिंग, बट आई नेवर डिड ऑल दिस, you know. और वो ऐसा सोच रहे होंगे, महसूस कर रहे होंगे, लेकिन मैंने कभी ये सब नहीं किया है. But the truth is, we were all slaves to sin. लेकिन सच्चाई ये है कि हम सभी पाप के दास थे. And if we didn't give our lives to Jesus, we would have ended up being all of these things. और अगर हम यीशु को अपना जीवन नहीं देते, तो बस ऐसे ही करते रहते और ये सारी चीजें हमारे जीवन में होती. And like I had shared last time, I was about 7 when I, you know, gave my life to the Lord. और जैसे मैंने पहले भी बताया था, मैं 7 वर्ष की थी जब यीशु को अपना जीवन दिया मैंने. And I remember as that young child, you know, I used to hear my brothers, sisters and all, you know, giving some galis and all, but not as colorful as what we hear these days. और मैं सुनती थी जब मैं छोटी लड़की थी घर bad में words, कभी okay, कभी gali's are bad भाई बहन ऐसे curses. लोग
गाली देते थे, लेकिन वो बहुत इतने रंग बिरंगी नहीं थे, लेकिन इतने भी अतरंगी गाली नहीं थी वो. But they were, for me at that age, they were, you know, bad words. लेकिन उस वर्ष में वो मेरे लिए गाली जैसे थे. And I didn't know what they meant. और उसका क्या मतलब है मुझे नहीं पता था. And I, you know, when I used to get angry, those words would go on in my mind. You know, I'd be saying all those things. You know, because being the youngest, you get bullied a lot, right? So, you know, when I was upset, some of those words would go around in my mind. लेकिन जब मैं निराश होती या गुस्से में होती तो वो सारी जो गालियाँ थी वो मेरे मन में आती रहती थी. फिर छोटे जो होते हैं उनका बहुत टांग खींचते हैं ना सब लोग. But when I gave my life to Jesus, I remember confessing and saying, God, will you take this away? लेकिन जब मैंने मेरा जीवन यीशु को दिया तो मुझे याद है कि मैंने कबूली की मेरे पाप की और मैंने कहा, यीशु ये सब कुछ तुम ले लो. मैंने पश्चाताप किया. And he took it away. और उसने वो ले लिया. And I don't think I give bad words anymore. I may call someone a fool when they are driving or anything. लेकिन मुझे नहीं लगता उसके बाद मैं कभी भी गालियाँ देती हूँ. शायद मैं कभी किसी को ऐसा उल्लू बिल्लू बोलती हूँ जब मैं गाड़ी चलाती होती हूँ. उल्लू बोलती हूँ मैं. But you know, I'm sharing this because I'm saying, as young children, we were all slaves to sin. और मैं ये इसलिए बता रही हूँ कि जब हम छोटे थे तो हम सब पाप के दास थे. And sometimes, you know, when we give our lives to the Lord at a very young age, we don't understand the grace of God. और जब हम छोटी उम्र में परमेश्वर को अपना जीवन देते हैं तो हम परमेश्वर के अनुग्रह को नहीं समझ पाते हैं. You know? क्योंकि ये बहुत ही जो बुरी चीजें हैं वो हमने नहीं की. But we were stubborn, we were disobedient, we were arrogant, we were proud, we gave these galleys. And you know, we needed a savior, and Jesus came in and touched our lives. लेकिन हम ढीठ थे, हम घमंडी थे और अहंकारी थे, लेकिन यीशु ने हमें इन सारी बातों से छुड़ाया जब हमने अपना जीवन यीशु को दिया. And now that we've given our lives to Jesus, are we still the same? और अब जब हमने यीशु को अपना जीवन दे दिया है तो क्या अब भी हम वैसे ही है? 1 Peter 1:14 to 16 says, as obedient children, do not be conformed to the passions of your former ignorance, but as he who has called you is holy, you are to be holy in all your conduct, since it is written, you shall be holy for I am holy. 1 पतरस के पहले अध्याय वचन 14 से 16 में लिखा है, और आज्ञाकारी बालकों की नाई अपनी अज्ञानता के समय की पुरानी अभिलाषाओं के सदृश्य न बनो, पर जैसा तुम्हारा बोलने वाला पवित्र है वैसे ही तुम भी अपने सारे चाल चलन में पवित्र बनो. God does not want us to be conformed to those old ways, brothers and sisters. और परमेश्वर नहीं चाहता है कि हम उसी पुराने तौर तरीकों में रहे, भाई और बहनों. Those old passions. और जो पुरानी अभिलाषाएं थी. Are we still tolerating those sinful behaviors in our lives, or are we asking God to change us? क्या हम वही जो हमारा बर्ताव था उसको हमारे जीवन में सह रहे हैं अभी भी, या हमारा जीवन बदल गया है? Our bodies are the temple of the Holy Spirit. हमारा शरीर पवित्र आत्मा का मंदिर है. And that means wherever we go, we carry the presence of God. और उसका अर्थ ये है कि हम जहाँ कहीं भी जाते हैं हम परमेश्वर की उपस्थिति अपने साथ ले जाते हैं. And are we living with that sense of God in our lives? और क्या हम परमेश्वर की उस उपस्थिति के साथ हमारा जीवन जी रहे हैं? We have been bought at a price, and we belong to a God that is holy, but a God that also loves us. और हमें एक कीमत चुकाकर लिया गया है या खरीदा गया है, और हमारा परमेश्वर जो है वो पवित्र है. It's not that we are perfect. We are being changed. You know, every day we are being transformed into the image and likeness of Jesus. और ऐसा नहीं कि हम सिद्ध हैं, लेकिन प्रतिदिन हम यीशु की प्रतिमा में परिवर्तित होते जा रहे हैं. एंड इट्स नॉट बिकॉज वी नो जीसस वी विल नॉट सिन, वी विल. और ऐसा नहीं है क्योंकि हम यीशु में हैं या यीशु को जानते हैं हम पाप नहीं करेंगे, हम करेंगे. बट इफ वी हैव रिपेंटेड देन आवर लाइव्स मस्ट बेयर फ्रूट इन कीपिंग विद दैट रिपेंटेंस. लेकिन अगर हमने पश्चाताप किया है तो हमारा जो जीवन है उसमें उसका फल दिखाई देना चाहिए उस पश्चाताप के अनुसार. Have we begun to love the things of God, or are we still enjoying our old way of life? क्या हम परमेश्वर की चीजों से प्रेम करने लगे हैं या हमारे पुराने जीवन की बातों से प्रेम रखते हैं? When we do something wrong, do we feel convicted? Do we feel that we have displeased a holy God, or we don't feel anything at all?
जब हम कुछ बुरा करते हैं तो क्या हमें एहसास होता है कि हमने उस पवित्र परमेश्वर के विरोध में कुछ गलत किया है? When we fall, if we are not convicted, you know, when we do something wrong, or when someone shows us, someone tells us, you've done something wrong, you have sinned, if we do not feel convicted, then we are walking a very dangerous path. और जब हम पाप में गिरते हैं और कोई हमें दिखाता है वो पाप, अगर हम एहसास नहीं करते हैं उस पाप का, तो हम एक गलत रास्ते में या एक विनाशकारी रास्ते में हम जा रहे हैं। The worst place for a Christian to be in is in a place of deception and not feel the conviction of the Holy Spirit. और सबसे बुरे स्थान में जहाँ एक मसीही हो सकता है वो है झूठ का। Deception and not feel the conviction. और आप में अगर पाप का एहसास ना हो या पवित्र आत्मा का एहसास ना हो। That is why David said in Psalm 51, he said, "Cast me not away from your presence. Do not take your Holy Spirit away from me." इसलिए दाऊद कहता है भजन संगीता में, क्योंकि मुझे तेरी उपस्थिति से दूर मत करना और तेरी पवित्र आत्मा मुझसे न ले लेना। He knew the worst place to be in was to be away from the presence of God. और वो जानता था कि सबसे बुरी जगह जहाँ पर हम रह सकते हैं वो ये है कि हम परमेश्वर की उपस्थिति में ना हो। I just want to end with this short story I'd heard from one of my favorite preachers, Michael Eaton, 25 years ago, I think, but it stayed with me. और 25 साल पहले मैंने मेरे पसंदीदा प्रचारक से ये बात सुनी थी, ये कहानी माइकल ईटन से, वो मैं आपसे बांटना चाहती हूँ। He said the voice of the Holy Spirit is like a radio. और उन्होंने कहा कि पवित्र आत्मा की आवाज रेडियो की तरह है। He says every time we disobey the voice of God, that radio gets a little lower. और जब भी हम परमेश्वर की आवाज, जब जब उसकी आवाज को नकारते हैं, तो वो आवाज जो है वो धीमी धीमी होते जाती है। The volume gets lower and lower and lower till we can't hear his voice anymore. और वो जो आवाज है वो धीमी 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 होते जाती है, जब तक एक समय ऐसा आता है कि हम वो आवाज को सुन ही नहीं पाते। It's not that God has stopped speaking to us. ऐसा नहीं है कि परमेश्वर ने बात हमसे करना बंद कर दिया है। But it's we who can't hear him anymore. लेकिन ऐसा है कि हम उसे और अब सुन नहीं पाते हैं। I never want to be in that place. और मैं ऐसे स्थान में कभी नहीं होना चाहती हूँ। And may I never be in that place where I cannot hear, you know, or sense the conviction of the Holy Spirit. और मैं कभी ऐसे जगह पर नहीं हूँ जहाँ पे मैं पवित्र आत्मा का एहसास न कर पाऊँ या परमेश्वर से मैं सुन नहीं पाऊँ। Today, Emmanuel, God is with us. आज इमैनुअल परमेश्वर हमारे साथ है। We are not alone. हम अकेले नहीं है। We can hear his voice. हम उसकी आवाज को सुन सकते हैं। We can say no to sin. हम पाप को ना कह सकते हैं। We can feel his love and his presence with us. और उसकी उपस्थिति और उसके प्रेम को हम महसूस कर सकते हैं। Let's approach him with confidence. आइए हम आत्मविश्वास के साथ परमेश्वर के पास जाएं। And walk in the freedom that Jesus has purchased for. और उस आजादी में चले जो यीशु ने हमारे लिए खरीदी है। Amen.